आज अल्हम्दुलिल्लाह डे 5 है रमज़ान का। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। सुबह सुबह के टाइम पे मैं सैरी वगैरह करके सीधा पहुंचा गाड़ी के पास। गाड़ी के पास पहुंचते ही सबसे पहला काम मैंने उसका ऑयल चेक किया जो कि पूरा था। फिर उसके बाद मैंने उसमें पानी डाला। पानी वगैरह डालने के बाद मैंने गाड़ी को सल्फ लगा दिया। जब तक गाड़ी गर्म हो रही थी तो मैंने टायरों की हवा चेक की। देखा तो एक टायर में हवा भी कम थी। फिर जल्दी से जाके हवा भरवाई और सीधा पहुंचे साइड पे। अच्छा, साइड पे पहुंचते ही ऑपरेटर्स वगैरह को उतारा और मामूल के मुताबिक हम चले गए लोडिंग करने। आज लोडिंग हमने थोड़ी सी अजीब जगह से करनी थी। वहां पे पहुंचे, थोड़ी देर वेट किया और इतने में मैंने गाड़ी को सल्फ लगा के लोडिंग करनी स्टार्ट कर दी। माशाल्लाह डे 5 भी रमजान का बहुत ही अच्छा गुजरा। और इसी के साथ हम आगे सीधा कैंप आते ही मैंने नमाज वगैरह पढ़ी। नमाज वगैरह पढ़ने के बाद मैं सीधा चला गया बाजार। वहां से मैंने दूध लिया, दही लिया, समोसे लिए और 7 अप की बोतल ली और सीधा आ गया घर आते ही मैंने माशाल्लाह जो अफ्तारी की तैयारी थी वो मुकम्मल की और अल्लाह का शुक्र अदा किया। उम्मीद है कि मेरा आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग में, मेरे साथ रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।